رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا وقال تعالى وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال آية المنافق ثلاث إذا حدث كذب وإذا وعد أخجف وإذا أؤمن خان وفي رواية وإن صام وصلى وزعم أنه مسلم أو كما قال عليه الصلاة والسلام محترم حاضرین جمعہ ایک لفظ ہم نے بہت سنا ہوگا پڑھا بھی ہوگا اور اس کے بارے میں کچھ جانتے بھی ہوں گے وہ لفظ ہے منافقت کا اس لفظ کا استعمال قرآن میں بھی بہت ہوا ہے اور احادیث میں بھی بہت ہوا ہے اسی طرح سے دنیا بھر کی کتابوں میں اس جیسا اس معنی میں کوئی نہ کوئی لفظ ضرور موجود ہوتا ہے جو بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے منافقت ایک رویے کا بھی نام ہے اور منافقت عادت کا بھی نام ہے رویے منافقانہ رویے اگر انفرادی سطح پر ہوتے ہیں تو اس کو کنٹرول کرنا قابو میں رکھنا ایک حد تک ممکن ہوتا ہے لیکن جب یہ منافقانہ رویہ انفرادی سطح سے بڑھ کر کے اجتماعی رخ اختیار کر لیتا ہے تو دنیا کا کوئی بھی سماج ہو اس سماج کی تباہی بربادی اور زوال میں پھر کوئی اس کو روک نہیں پائے گا چنانچہ دنیا بھر کی اقوام اس منافقانہ رویے پر کنٹرول کرنے کے لیے مختلف تدبیریں اختیار کرتی ہیں مثال کے طور پر جہاں پر وطنیت ایک عقیدے کے طور پر تسلیم کی جاتی ہے یا وطن کو سب سے مقدم ایک خدا کی طرح سے تسلیم کیا جاتا ہے وہاں کی عوام کو اس بات کی تعلیم دی جاتی ہے اور تربیت دی جاتی ہے کہ کبھی بھی اپنے وطن سے غداری نہ کرنا کبھی اس کے ساتھ دھوکہ نہ کرنا اس کے ساتھ ساتھ وطن کے مفاد میں جو کچھ بھی ہوگا صحیح اور غلط سے پرے حق اور باطل سے پرے ہم وطن کا ساتھ دیں گے بھلے سے غلطی پر کیوں نہ ہو اسی طرح سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے جو وہاں پر سماج موجود تھا اس سماج میں ایک شعر بہت واضح طور پر بیان ہوتا ہے اور استعمال کیا جاتا تھا کہ میں ہمیشہ اپنے قبیلے ہی کے ساتھ رہوں گا اگر قبیلہ گمراہ ہو جائے تو میں بھی گمراہ ہو جاؤں گا اور اگر وہ صحیح راستے پر رہے گا تو میں بھی صحیح راستے پر رہوں گا اسلام نے اس معاملے میں یہ سدھار کیا یہ اصلاح کی کہ ہر معاملے میں قبیلہ اگر غلطی پر ہے تو اس کے خلاف کھڑے ہونا ہوگا اور اگر صحیح راستے پر ہوگا تو اس کے ساتھ کھڑا ہونا اس بات کی تعلیم دے کر کے ایک عالمگیر نظریے کی بنیاد پر مسلمانوں کو کھڑا کیا گیا یہ کوئی الگ بحث ہے کہ اس ملت کو یا اس سماج کو اسلام نے کھڑا کیا اس نے دنیا میں کیا کارنامے انجام دیے میں اس کو چھوڑ کر کے آپ لوگوں کے سامنے منافقت کی جو بنیادی علامتیں احادیث میں بیان کی گئی ہیں اور اسی طرح سے قرآن مجید میں بیان کی گئی ہیں وہ علامتیں ہمارے نگاہوں کے سامنے رہنی چاہیے کیونکہ حدیث پاک میں بہت واضح انداز میں بیان کیا گیا ہے کہ سچا اور پکا مومن کبھی منافقت کے سلسلے میں مطمئن نہیں ہو سکتا ہے ہر وقت اس کو کٹکا لگا رہے گا کہ نہیں کہتا منافقت تو نہیں آئی اور جو اس بات پر مطمئن ہو گیا کہ نہیں میں تو منافق ہوں ہی نہیں یہ سمجھ لیجیے کہ کہیں نہ کہیں اس کے دل دماغ میں منافقت کا عنصر داخل ہو جائے گا اس سلسلے میں صحابہ کے درمیان کتنا زیادہ جو ہے احساس ابھرا ہوا ہوتا تھا کہ بڑے بڑے صحابہ بیٹھے ہوئے ہوتے تھے اور اچانک جو ہے اٹھ کھڑے ہوتے تھے اور کہتے تھے کہ نہ فقہ حنزلہ نہ فقہ حنزلہ یہاں ذرا تو منافق ہو گیا یہاں ذرا تو منافق ہو گیا یہ صحابی اٹھ کر کے جاتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور ذکر کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول ہم آپ کے پاس ہوتے ہیں یہ غلط کیفیت ہوتی ہے جب گھر میں جاتے ہیں یہ غلط کیفیت ہوتی ہے یہ تو عجیب و غریب حال ہے کہ میں منافق تو نہیں ہو رہا ہوں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تسلی دیتے ہیں کہ نہیں
की ऐसी बात नहीं है। जिस तरह से तुम्हारे ईमान की दिल की हालत मेरे पास होती है, अगर हर वक्त यही हालत रहेगी तो चलते फिर से तुमसे फरिश्ते हाथ न मिलाने लगे। तो ये बात बहुत वाजे तरीके से मुसलमान हमें समझ लेनी चाहिए कि मुनाफिकत के सिलसिले में हमें बहुत मोहतात रहना चाहिए। और अगर कोई ये समझ रहा है कि मैं मुनाफिक नहीं हूँ तो खतरा इस बात का ज्यादा है कि उसके अंदर मुनाफिकत की कोई ना कोई अलामत चली जाए। तीन सिफात का तस्करा जो अहादीस में किया गया है, मैंने उस हदीस को आपके सामने पेश किया। इसकी रोशनी में जरा सा जायजा ले लेंगे, हर कोई जायजा मिलेगा और मजमूई तौर पर भी निकल कर किया जाएगा कि हमारे समाज में ज्यादातर लोग मुनाफिकत के रवैये का शिकार है या इस्लाम का वो जो रवैया है सच्चाई का और सदाकत का उस रास्ते पर है। सबसे पहले जो सिफत बयान की गई है वो ये है कि वही जहाद का सर क्या कि जब गुफ्तगु करेगा बात करेगा तो झूठ बोलेगा। झूठ ये सबसे बड़ी अलामत बताई गई है मुनाफिकत की। और ये झूठ कोई इंफरादी सतह पर नहीं होता, इसकी बहुत शक्लें हैं, बहुत शक्लें हैं। छोटे बच्चों से कोई झूठ बोलने लगे, कुछ वादा करके उसके बाद जो है वो डर जाए, खैर यकीन से बनने आ रहा है, अपने घर में अपनी औलाद के साथ किसी तरह से कोई बात कहे उसमें झूठ बोल ले जाए। इसी तरह से झूठ बोल करके लड़ाने का मामला इंतहा दर्जे को पहुंचा हुआ है। जो बात हकीकत में हो ही ना कहीं वो भी हम लड़कर के बाद बयान कर लेते हैं और पेश कर देते हैं और फिर उसके बाद वहां दो चार लोग मौजूद होते हैं उसको मजीद मिर्च मसाला लगा करके और बढ़ा देते हैं। तो जो बात हुई रहती है नहीं हुई रहती वो भी हो जाती है। एक मशहूर शख्स के बारे में बयान किया जाता है इस तरह से, जब उनके सिलसिले में झूठ लड़ाए थे पहली पहले वाक्य आज से 100 साल पहले का है, मैं तफसील ना बताती हूँ बस उस वाक्य को गिना देता हूँ, बता देता हूँ। उनके पास ये खबर पहुंची कि उनके बारे में कोई कुछ ऐसा कह रहा है या पीछे से आके कहा कि आपके बारे में ऐसी ऐसी बात हो। उसने कहा ऐसा तुम चलो मुझे लेकर के उसके पास। वो शख्स ले गया उसके पास, कहा भाई ये बात कहाँ से तुमको मिली? उसने कहा फला ने बताया, फला के पास गए, जाते जाते उस आखिरी शख्स तक पहुंचते पहुंचते उस आदमी के साथ मुझे भीड़ हो गई जो सबको लेकर के साथ में गए। चलो भाई 500 लोग हो गए, बाद में पता चला कि जिस बात को उस तक पहुंचाएगा वो बात थी ही नहीं। ये बात घर गई और बात पर मेरे साथ भी तजर्बा हुआ है, यहाँ तो नहीं लेकिन दूसरे और जगहों पर इस तरह की बातें सुनी। जब पहुंचे 1 से 2 से 3 तीसरे में पहुंच गया कुछ नहीं, खुद इस गांव में ऐसे अफराद हैं, मैंने यहाँ पर उस चीज का तजर्बा नहीं किया कि जब मुझको या मेरे साथ अगर कोई नहीं बयान कर रहा है कहीं से सुनते सुनते आ रही, लेकिन बयान करने वाले वो होते हैं जिसकी कोई हकीकत नहीं होती। खैर ये बहुत बड़ी मिसाल है कि जब बोलेंगे तो झूठ, और इस झूठ को कलाकारी चालाकी और ऑनेस्टी तक करा दे दिया जाता है कि जो जितना बड़ा झूठा और मक्का हो वो उतना बड़ा बाजार का मार्केट का मालिक होगा, बिजनेस का उतना ही बड़ा मालिक होगा, उतना ही कामयाब भी होगा। ये भी कहा जाएगा कि भैया अगर सच बोलोगे तो बिजनेस नहीं होगा, बेचारा बेचारा तो नहीं हो पाएगी, इसलिए लाजमन झूठ बोलना है। तो बात जान लीजिए पहली इंसान पहली सिफत जो बयान की जा रही है मुनाफिक की वो ये कि जब बोलते हैं झूठ बोलते हैं। दूसरी चीज जब किसी चीज का वादा करते हैं, वादे में आहद भी शामिल है, किसी से कोई एग्रीमेंट करते हैं वो जुबानी एग्रीमेंट हो या वो तहरीरी तौर पर हो, तहरीरी तौर पर वादा करते हैं इस वजह से ताकि की गई को झूठ बोल करके पलट ना सके। तो एक हिफाजत के तौर पर इसका हुक्म दे दिया गया है कि भाई जो भी काम करो तहरीरी तौर पर कर लिया करो, लेकिन एक अखलाकी मेयार बनाया है इस्लाम ने कि जब आपने जुबान दे दी और जब इस जुबान से कोई बात कह दिया आपने या वादा कर दिया तो उसके बाद उसके खिलाफ वर्जी मुनाफिकत शुमार होगी और ऐसे शख्स के अंदर निफाक की बीमारी होगी। वादा खिलाफी बड़े गुनाहों में से है, कबायर में से है। कोई भी किसी भी तरह का पैसा लिया किसी से लेके बैठ गए, अच्छी खासी तादाद नजर आ जाती है, लेकिन बैठ गया दूंगा 1 महीने बाद 20 दिन बाद 25 दिन बाद 25-25 साल हो जाते हैं वापस लेना मुमकिन। अच्छा अजीब बात है ये 25-25-30 साल भाड़ करके झूठ बोल बोल करके इकट्ठा करके 50 साल की उम्र में नमाज नहीं पढ़ सकते और एक दो टाइम ही 5 वक्त की नमाज पढ़ देखता हूँ निगाह सबके सामने ये कोई बात चीटिंग तो है, तो नमाज में पढ़ो
इसी हदीस के आगे में जो है वजाती तौर पर एक दूसरी रिवायत मैंने पेश की, बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो नमाज भी पढ़ेंगे, रोजा भी रखेंगे और समझेंगे कि मैं मुसलमान हूँ तब भी मुनाफिक हूँ, क्योंकि ये तो उनके अंदर चीजें मौजूद ही है, नमाज भी पढ़ रहे हैं, बोल रहे हैं, रोजा भी रख रहे हैं और वादा भी कर रहे हैं, वादे को पूरा भी नहीं कर रहे हैं। तीसरी चीज जो बयान की गई है ये तो प्रैक्टिकली इस वक्त सबसे ज्यादा हमारे समाज में नजर आ रही है, वही का उर्दू की अखार है, जब कोई अमानत उनके जिम्मे की जाती है, कुछ दिया जाता है, कुछ हवाले किया जाता है, उसमें खयाल करते हैं। अब अमानत किसे कहते हैं, ये तो वो वसी तस्वुर है कि हमें अल्लाह तआला ने कुरान मजीद दिया है, हमें एक रस्म लैन दिया है, हमें एक सोच और फिक्र दिया है, खैर उम्मत बनाया है, तो पूरी ये उम्मत एक रस्म लैन की अमीन है, तो उस अमानत की अदायगी होनी चाहिए। लेकिन हमारे यहाँ चूंकि समाज में ये नजरिया नहीं लोगों को पता है या घट चुका है दब चुका है, तो अमानत ये समझा जाता है कि किसी को मैंने दिया कि ये लो मेरे पास सिफारिश से रखने के लिए जगह नहीं है, ये 50,000 एक लाख रुपया है कि नाना मैं किसे जब जरूरत पड़ेगी ले लूंगा, उम्र ये समझा जाता है, कोई चीज नहीं कोई सामान क्या कि भाई इकट्ठे रहो जब जरूरत पड़ेगी मैं तुमसे ले लूंगा, या इसी तरह से कोई छोटा मोटा ग्रुप बनाया गया, कोई तंजीम बनाने गई, उस तंजीम में किसी को मालियात का जिम्मेदार बना दिया गया, पैसे रखने का और उसकी हिफाजत का जिम्मेदार बना दिया गया, वो पता चला कि ले करके बैठ गए। कोई और इसी तरह से कुछ मामला हुआ किसी तरह का, गांव की तामीर और तरक्की के लिए चंद लोगों को इकट्ठा करके उनके जिम्मे किया गया, बाढ़ बढ़ करके अड़क करके बैठ गए। इस गांव के अंदर ये वाकई मौजूद हुआ है, कौन था और वो है जो है वो खा पी कर बैठा हुआ है, मालूम नहीं है कौन नहीं जाता। लेकिन ये अच्छा नमाज भी पढ़ रहे हैं, रोजा भी रख रहे हैं, सदका फितर भी देते हैं, और कहा जाता है कि भैया दे दीजिए, ये गांव की अमानत है, मेरी अमानत नहीं है, किसी एक शख्स की नहीं है, आप इसको अदा कर दीजिए, फलावा दही तक दे फलावा जहन में जाए बाप जाए कहिए ना, या फलावा अच्छा करता है तो आप अच्छा भी कर दीजिए, फलावा जो है ये अच्छे अच्छे काम करता है तो वो भी कर दीजिए, क्यों गड़बड़ी ये भी करते हैं, फलावा अगर छिना बन जाए तो आप भी छिना बन जाए, फलावा और जो है कुछ जो है गड़बड़ियां करेगा तो भी आप करेंगे, ये अब आम बात हो गई है, यानी उंगलियों पर गिनने नहीं आता है कि किसी ऊपर भरोसा, किसी मामले में खास तौर से पैसों के मामले में कुछ सामान या कुछ देने के मामले में इत्तेबार किया जा सकता, जबकि इस मुसलमान के बारे में अमानतदारी के इतने अजीब वाकयात मौजूद है कि कोई और वाकया मिल ही नहीं सकता, दुनिया इसकी मिसालें पेश कर सकती है। एक मिसाल देकर के बाद मैं कंक्लूड कर दूंगा, जंग खासिया का मौका है, सबसे बड़ी जंग खुलाफाई राजस्थान के जमाने में होती है, जिसमें 130,000 के करीब ईरानी मारे जाते हैं और 25,000 से 30,000 मुसलमान शहीद होते हैं, उसी में उनका जो बादशाह होता है रक्त होता है वो मारा जाता है, मारे जाने के बाद चूंकि बहुत बड़ा मैदानी जंग होता है, बहुत लोग मारे जाते हैं, वो पूरा साधु सामान के लिए लाया होता है, जब माल गनीमत इकट्ठा किया जाता है तो उसमें हिरक लेके सर का ताज भी आता है, और जब माल गनीमत को साफ किया जाता है, कीमती चीज अलग हो जाए, चटाइयां अलग हो जाए, चारा अलग हो जाए, तलवारें अलग हो जाए, सबको अलग अलग कर दिया जाए, जिसकी जो कीमत जो है इसके कमांडर इन चीफ जनरल सारे बिन अब्बास पर निगाह पड़ने की निगाह पड़ती है, देखते हैं कि वहां पर नाश नहीं मौजूद है, बड़े हैरान थे कि ये कहां से आए, ये तो तमाम के तमाम यहाँ जो वाले गली में मौजूद है सबसे ज्यादा कीमती, ऐलान करते हैं कि जो शख्स लेकर के आया है वो सामने आ जाए, वो शख्स सामने ही नहीं आता है, उसके बाद कहते हैं कि मैं खुदा का वास्ता लेकर के बहसियत कायद अल्लाह मीर पे इस लश्कर के हुक्म देता हूं, अगर वो सबके सामने नहीं आ सकता तो मुझसे अकेले लोग, क्योंकि हमारे यहाँ ये खत्म हो गया है कि अमीर क्या होता है, इदारत क्या होती है, कैदन से चलाने के लिए जिम्मेदार की बात मानने की क्या हकीकत होती है, वहां पर उसको उन्होंने दीन का हिस्सा समझा कि अमीर की बात न मानना ईमान से खारिज हो जाने की बात होगी, चुनाचे रात में चेहरे पर पर्दा डाल करके पहुंचती हूँ, दरवाजा खटखटाते हैं और कहते हैं कि आपने चूंकि कसम देकर के कहा था और अमीर की बात फर्ज थी, इस वजह से मैं आपके सामने आया हूँ, आपके सामने आ गया लेकिन अपना नाम नहीं बताऊंगा, क्योंकि ये जो कुछ मैंने किया है सिर्फ उस खुदा के लिए किया, उस रब के लिए किया है, मुझे इसका बदला आखिरत में, सारा दिन मेरे पास ये कहते हैं जी जाओ तुमने इतराज की अल्लाह तआला तुम्हारे सामने आया। ये एक मिसाल इस मुख्तसर से वक्त में मैंने आपके सामने
सैकड़ों मिसालें इस तरह की दी जा सकती हैं कि इतनी बड़ी बड़ी दौलत हाथों में आई लेकिन लात मार करके ठोकरा करके किनारे अड़ गए या उसको ला करके जैसा था वैसा आदमी के सामने रख दिया। क्यों? क्योंकि ये अमानत है और अमानत इसलिए भी फर्क नहीं, जब मिल्लत की अमानत होती है, समाज की अमानत होती है, उसका गुना और ज्यादा होता है। ठीक है, आप मेरे पैसे खा सकते हैं, मैं आपका पैसा खा जाऊं, हो सकता है कि वो सिर्फ मेरा और आप तक मामला है, लेकिन अगर इस समाज का पैसा खा जाऊं, इसकी अमानत मैं अपने अंदर जाऊं तोड़ जाऊं, फिर ये तो बड़ी खतरनाक बात होगी। इससे इससे माफी करवाएंगे? मैं तो माफ कर सकता हूँ या आप मुझे माफ कर सकते हैं, आपका पैसा खा गया या आपकी कोई चीज गलत कर गया, लेकिन ये समाज से कैसे माफी ले पाएंगे जिसमें अनेक लोगों की जो है वो चीजें उसमें मौजूद होती है। इसकी माफी कुछ भी नहीं है सिवाय इसके वो अमानत आप लौटा दीजिए, अपनी प्रॉपर्टी में से लौटाना चाहे लौटाइए, जैसे हो सकता है लौटाना चाहे, ये पूरा समाज एक तरफ से खड़ा होकर के कह दे कि हाँ आपको माफी है, वरना कोई इसका वो नहीं है। और समझ लीजिए इस तरह के जो लोग होंगे वो मुनाफिकों में शुमार होंगे। दूसरी एक हदीस से ये भी कहा गया कि जब कोई बात होती है, कोई लड़ाई झगड़े की नौबत आ जाती है तो गायब जुलूस पर आ जाती है। ये चार निशानियां अहादीस से बाद में बयान करने के बाद एक तीसरी हदीस में ये कहा गया कि जिस शख्स के अंदर ये तमाम की तमाम निशानियां मौजूद होंगी वो पक्का मुनाफिक होगा, और जिसके अंदर जिस तरह एक दो तीन जिस तरह होंगी उस तरह उसके अंदर मुनाफिकत होगी। एक दो जाहिर इनकी अलामतें और हैं जिसको समझ लीजिए, इसका ताल्लुक सिफात से नहीं लेकिन आप पर्सनालिटी से पहचान लेंगे जिसको कुरान ने बयान कर दिया है। सूरत सूरतुल मुनाफिकून एक पूरी सूरत मौजूद है, उसमें पहचान लेंगे बहुत आराम से। वही रामायण का हम तो अजीब का एहसान हूँ, जब आप उनकी तरफ देखेंगे अल्लाह के रसूल इन मुनाफिकों को देखेंगे तो बड़े ढेर ढोल वाले नजर आए, बड़े हट्टे कट्टे नजर आए, बड़े चमकते दमकते नजर आए, बड़े अशार अशार नजर आए। और उसके बाद वही यकूल तस्मा अलैकुम गुफ्तगु करने लगे तो सुनते ही रह जाएंगे, बड़ी जबरदस्त जबरदस्त बातें करेंगे कि पूरी की पूरी पंचायत को उड़ गई। लेकिन उनकी अलामतों में से ये चीज भी है, बड़ी बारीकी से उन लोगों की बातें समझने और सुनने की जरूरत है जो बात तो बड़ी अच्छी करते हैं लेकिन हटते ही वहां से एक सरीह दुश्मन और वाज़े दुश्मन के तौर पर नजर आ करती है। और फिर तीसरी चीज बताई गई है कि कभी कोई वाकया पेश आ जाए, कोई हादसा हो जाए, कोई जो है बड़ा मामला पेश आ जाए, सर पर बस बस मैं गया, अब तो ये मेरे ही ऊपर आए, बस बस ये टारगेट हो गए, कहीं मेरे ही ऊपर ये आ जाए, और भागते फिर इधर उधर करके माने खौफ माने। कहा गया मूल आलू ये सब दुश्मन होंगे, फहजर हूं बच के रहना, बच के रहना ऐसे लोगों से, अल्लाह ताला की लानत हो ऐसे लोगों का, कहां इनका दिमाग फिरा जा रहा है, इनको समझ नहीं आ रही। क़यामत के दिन ऐसे लोगों का क्या हश्र होगा वो भी कुरान में बयान कर दिया गया कि जहन्नम की सबसे निचले तहे में पता इन मुनाफिकों का होगा। ये मुनाफिकीन हमारे समाज में होंगे, कहीं और कहीं होंगे, ईरान की वो मुसलमान यानी रजिस्टर्ड मुस्लिम होंगे, और इनसे हमें निपटना भी होगा, इनको समझाना भी होगा, इनको बचाने की कोशिश भी करनी होगी, और अगर ये गालिब आ जाए तो फिर अल्लाह ताला से दुआ ही की जा सकती है कि समाज बच जाए, वरना फिर समाज की बचने की उम्मीद नहीं रहती है। ये दुश्मन ज्यादा खतरनाक है बनिस्पत खुल्ला खुल्ला उस शख्स से जो कहता है यहाँ आए दुश्मन, और उस दुश्मन की कदर करनी चाहिए, इज्जत करनी चाहिए, एहतराम करना चाहिए जो खुल्ला खुल्ला दुश्मन। फिर कह रहा हूं ये बात कि उस दुश्मन की इज्जत करनी चाहिए, एहतराम करना चाहिए, और उसका उसको हर तरीके से जो है उसके शुक्रिया अदा करना चाहिए जो ये खुल करके कहते हैं भाई मैं आपका दुश्मन हूँ, आप मुझसे बच कर आना, बहुत वाजे तरीके से उनका मुकाबला किया जा सकता है। आए दिन मुख्तलिफ वाकयात और हादसा, कभी मुद्री की शक्ल में, कभी किसी की शक्ल में, सब की सब समाज को तोड़ने वाली कुछ चीजें होती है, चंद पैसों के बस, चंद पैसों और टकों के लिए कभी जो है वो थानों में अपनी दलाली के दर को ऊंचा बढ़ाने के लिए, कभी सियासी पार्टियों में अपने दर को ऊंचा बढ़ाने के लिए, बर वक्त मेरा अपना जाती असेसमेंट है कि जो शख्स जितना ज्यादा सियासी पार्टियों में सरगर्म होता है, उमूमन ऐसे लोगों को मैंने पाया है मुनाफिकत की अलामतें मुझे बता रहा हूँ। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इस बीमारी से महफूज रखे और इस बीमारी के नतीजे में जो अजाब और बवाल आने वाला है उसने बचने की तौफीक अता फरमाए। अकुलु क़ौली हाज़ा वअस्तग़फिरुल्लाहा लि वलकुम अजमईन फ़स्तग़फिरूहु इन्नहु हुवल ग़फ़ूरुर रहीम।
اذكروا الله يذكركم ويستجب لكم واذكروا الله أكبر.